दोस्तों, एक खरगोश रास्ते से गुजर रहा था कि अचानक एक ट्रेन आ गई और उसका एक्सीडेंट हो गया। यह सब एक कुत्ते ने देखा। फिर कुत्ते ने क्या किया, यह देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। कुत्ता तुरंत खरगोश को डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने खरगोश को ठीक कर दिया।